आज है हमारे फार्म का डे 19। आज मैं आपको इकोलाई डिसीज़ के बारे में बताऊंगा। बहुत सारे फार्मर भाई 20 दिन के बाद परेशान हो जाते हैं, उनके फार्म में ये इकोलाई डिसीज़ आ ही जाती है। इसका सबसे पहला कारण है बायोसिक्योरिटी। कोई भी बंदा अगर आपके फार्म पर किसी और फार्म से आ रहा है या बाहर से आ रहा है तो उसको डायरेक्ट फार्म के अंदर एंट्री ना दे। अगर कोई डॉक्टर आ रहा है, चेकअप करने आ रहा है या फिर विजिट करने आ रहा है तो उसको एंट्री देते टाइम भी नीचे चूने का छिड़काव करिए, जिससे कि उसकी चप्पल और शूज़ उस चूने में होकर के ही फार्म के अंदर आए और सारे बैक्टीरिया उसकी चप्पल और शूज़ से खत्म हो जाए। और दूसरा कारण है मुर्गों को दिया जाने वाला गंदा पानी। अगर आप ड्रिंकर्स को डेली साफ़ नहीं करोगे तो प्रॉब्लम हो जाएगी, क्योंकि उसके अंदर नीचे का लीटर चला जाता है और मुर्गों की चोंच से दाना गिर जाता है।